बाइक झूला लगाने के पहले ये राड लगा दें, उसके बाद वेल्डिंग कर दें। वेल्डिंग करने के बाद में यहाँ को कटिंग करना है। कटिंग करने के बाद काट कर निकाल लेंगे। निकालने के बाद में ये पाइप लगाया जाएगा यहाँ पर फंक्शन पर, यहाँ पाइप लगाया जाएगा। उसके बाद में जब ये फंक्शन फिट हो जाए तब ये राड को और ये राड को निकाल करके इसको सफाई कर दें अच्छे से। यहाँ पर को अच्छे से सफाई कर दें। ये पहला वीडियो है, दूसरा वीडियो फिर आपको दिखाऊंगा।